सर्दियों में खांसी बहुत शदीद होती है, बहुत ज़्यादा होती है और हर शख्स इसमें मुब्तला होता है। तो मेरे भाइयों, खांसी के लिए सबसे पहली बात, लंबा सजदा करो, लंबा सजदा करो। और आज अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह पूरी दुनिया में सिर्फ इस लंबे सजदे से कई लाख लोग मुस्तफीद हो चुके हैं। कईयों के ऐसे ऐसे मसाइल लोग मुझे बताते हैं कि डॉक्टर साहब अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ सजदा करने से हमारे कितने कितने साल पुराने अमराज सिर्फ सजदा करने से ठीक हो गए। मेरे भाइयों, लंबा सजदा करो। आज हमारे यहाँ उस सजदे का रवाज ख़त्म हो गया जिसके बारे में हज़रत आयशा सिद्दीक़ा क्या फरमाती थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना लंबा सजदा करते थे, इतना लंबा सजदा करते थे, इतना लंबा सजदा करते थे, मैं डर जाती थी और मैं उनको टटोलती थी। आप जुम्बिश करते थे तो फिर मुझे तसल्ली होती थी, नहीं तो मैं डर जाती थी कहीं आपकी रूह परवाज तो नहीं कर गई। मेरे भाइयों, आज वो लंबे सजदों का रवाज, वो लंबे क़याम उसका रवाज, वो लंबे लंबे रुकू उसका रवाज हम में से निकल गया। तो ये लंबा सजदा करना मेरे भाइयों बेहतरीन इलाज है, बेहतरीन इलाज है। और इसके साथ 1 इंच का टुकड़ा अदरक का लो, 3 तुरियां लहसुन की लो, 3 इंच की 3 डंडियां दालचीनी की लो, 2 कप पानी में डाल के इसको अच्छी तरह पकाओ। इसमें थोड़ा सा गुड़ मिला लो। जब ये 2 कप 1 कप रह जाए मेरे भाइयों, इसका कावा पियो, बेहतरीन इलाज है खांसी का। इसके साथ 1 चम्मच शहद लो, उसमें 5 साबुत इलायचियां काली मिर्च लेके उसको पीस के पाउडर बना लो। ब्लैक पेपर, काली मिर्च, इसका पाउडर बना लो, वो शहद में डाल दो। 1 इंच का टुकड़ा अदरक का लो, उसका रस निकाल लो, उसको मिक्स कर लो और मिक्स करके अपनी उंगली से उसको चाटते जाओ, लिक करो। बेहतरीन इलाज है।